अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि ठीक होंगे और खैर से होंगे। और दोस्तों आज आपके लिए मेरे पास दो सरप्राइज़ हैं। एक आपको एंड पे दूंगा और एक मैं आपको अभी दूंगा। और एक सरप्राइज़ तो मैं आपको देने जा रहा हूँ और वो सरप्राइज़ है ये। और दोस्तों मैं तोते लेके आया हूँ, मैं budgies होल लेके आया हूँ। हमारे मास्टर केज में मज़ीद budgies आ जाएंगे। और अभी सुबह का वक्त है और सुबह बखैर और बड़े प्यारे से हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, मुझे बहुत खुशी हो रही है। हमारे मास्टर केज में आहिस्ता आहिस्ता परिंदे बढ़ रहे हैं और अभी मैं आपको ये और दोस्तों ये देखिए, आज सुबह और कोई कैमरा मैन नहीं आया तो इसमें मुझे खुद ही वीडियो बनानी पड़ रही है। दोस्तों जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, ये दो तोते हैं और मैं लेके आया हूँ। चलें दोस्तों फिर इसको हम करते हैं अपने मास्टर केज में आज़ाद। और बड़े ही प्यारे तोते हैं माशाल्लाह। और दोस्तों मैं कैमरा ट्राइपॉड पे लगाता हूँ, इसको आज़ाद करते हैं। बल्कि ट्राइपॉड क्या, चलते हैं ऐसे ही। कैमरा मैं यहाँ पर रख देता हूँ, यहाँ पे बस ठीक हो गया। और दोस्तों अब मैं इनको आज़ाद करने लगूँ और अब मैं जाता हूँ अंदर। और दोस्तों अब हम इनको आज़ाद करते हैं। ये देखें, ये हमारे पैरेट्स प्यारे मैंने जैसे तुमने सुबह खोला था वैसे खोल ले। और ये देखिए, ये प्यारे पैरेट्स हम बाहर आने की कोशिश करें और अब हम इसको खुद ही बाहर निकाल देते हैं। ये देखिए गाइस, ये हमने अपने पैरेट्स से आज़ाद कर दिए। और गाइस ये देखिए, ये उड़ क्यों नहीं रहा यार। ये अब कैमरा देना, मुझे मोबाइल देना, पकड़ाओ मुझे। और गाइस ये उड़ नहीं रहा। यार उड़ क्यों नहीं रहा। ये मुझे मोबाइल पकड़ाना यार। गाइस ये देखिए उड़ नहीं रहा। अभी आपको पता नहीं कैसे भी हो रहा है। इधर से मुझे पकड़ा, हाँ से, यहाँ से पकड़ा दो, यहाँ से, इधर से इधर ये। और गाइस ये देखिए, ये उड़ नहीं रहा। इसको कोई मसला है लगता है। ये वरना तो तोते फटाफट उड़ जाते हैं। ये देखिए, चलो क्या कर सकते हैं दोस्तों। ये देखिए यार उड़ नहीं रहा, बहुत दुख हो रहा है यार। और ये लड़ने के लिए मेरे से फुल तैयार है। तब मैं भी इसके अंदर आया करूँगा। और ये देखिए, ये हमारा सबसे बड़ा तोता है दोस्तों। यार ये उड़ नहीं रहा, मुझे थोड़ा देखिए ना, उड़ने वाला होता है फौरन उड़ जाता है। ये देखिए तो आप इसकी फ्लाई। भाई बाहर जाने की कोशिश कर रहा था अभी। और गाइस ये धंधी बड़ी जोर से काट रहा है, मैं पकड़ नहीं पा रहा जिसकी वजह से। ये उड़ नहीं पा रहा है, देखना सीधा जाके नीचे गिरेगा। गाइस चलें अब हम इसको वापस करके आते हैं। फिर ऐसे तो नहीं ना चलेगा यार, लेके आए और पैसे जाए, ऐसे नहीं। और डर भी रहा है मेरे से बहुत। भैया अपने दांतों से चढ़ता है। काट ली दंदी है। कितनी दंदी काटेगी, कितनी सी दंदी काटेगी।
चलो दोस्तों, फिर हम इसको उसके हाल पे छोड़ते हैं और हम जाते हैं बाहर और फिर आपसे मिलते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये उड़ नहीं रहा है। अब मुझे बताएं मैं क्या करूं, वापस कराऊं कि ऐसे ही रहने दूं? दूसरा तो बिल्कुल ठीक है माशाल्लाह। ये यहाँ से आपको नजर नहीं आएगा। ये देखिए, ये है दूसरा मेल ठीक है, फोकस नहीं हो रहा। गाड़ी पे ही फोकस कर रहा है यार। मेल बिल्कुल ठीक उड़ रहा है, फीमेल कोई प्रॉब्लम है। और दोस्तों आपको एक और बात बतानी है, ये हमारा जोड़ा लग चुका है और इंशाल्लाह जल्दी अंडा देगा। और ये देखिए, ये कुछ देर से बाहर नहीं आती है और अभी देखिए मेरे डर से जाएगी। ये क्या शिजुका का कमरा है? शिजुका का कमरा। और दोस्तों हमने नाम भी रख दिया, इसका नाम हमने शिजुका रख दिया और इसके जो पार्टनर है इसका नाम हमने रख दिया है नोबिता, कार्टून्स के नाम। और दोस्तों फिर अब हम आपको इसको वापस करा के फिर आके मिलते हैं। तब तक के लिए बाय। और वीडियो मेरे साथ वीडियो में एंड तक जरूर है। और देखिए तो हिल भी नहीं रहा है, मुझे लगता है बीमार है, या तो बीमार है या तो भी छोटा है। वो तो उधर जाके पता लगेगा, मुझे तो ठीक लग रहा है वैसे। और दोस्तों चलो ठीक है, हम इसको वापस करा के आते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये उड़ने की तो बहुत कोशिश करता है मगर उड़ नहीं पाता है। देखना, इस पर गौर रखना। अच्छा, ऊपर चला गया था। ये देखिए दोस्तों, उड़ना इसने था मगर ये फिर आके नीचे बैठ गया। मुझे अब इसका यही है कि लग रहा है कि अब इसको वापस करा के आते हैं। दोस्तों चलते हैं फिर। तो ये देखा, ये वो वापस गिर गया। इसका यही प्रॉब्लम है, अब इसको वापस ही कराना है। अब पक्का। ये देखिए शिजुका और ये नोबिता, वो उड़ गया। वो बैठा है लाचार माजूर। क्या अब मैं सोता हूँ? चलो अब दोस्तों, मैं इसको वापस करा के आपसे मिलूँगा। उसकी जिससे हम तोते लेके आए उसकी सुबह से दुकान नहीं खुल रही और बार जाके मैं देख रहा हूँ मगर उसकी दुकान नहीं खुल रही। तो गाइस आज के ब्लॉग को यहाँ पे एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। वो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल में नया तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों इंशाल्लाह कल की वीडियो में हम इसको चेंज करा के लाएंगे और आपको लेकर और सरप्राइज़ लाऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। तो गाइस आप सब प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के रिंगटोन वाला कर लें ताकि हमारी नई से नई वीडियो आप तक पहुंच सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।